सो हेलो मित्रों, आज मैं करने जा रहा हूँ अपने न्यू माइक K8 का रिव्यू वीडियो और साथ साथ ये अनबॉक्सिंग वीडियो भी होने जा रहा है। सो आप लोगों को भी हेल्प हो सकता है अगर आप नए क्रिएटर हो तो। ये K8 माइक मैंने फ्लिपकार्ट में परचेज किया था, एटलीस्ट मे बी 250 रुपीज़ का पड़ा मेरे को। सो ये जो ऑडियो सुन रहे हो आप, ये K8 माइक का ही है। ये मेरा फर्स्ट माइक है, तो लाइक ब्लॉगर टाइप फील हो रहा है, मतलब प्रोफेशनल फील हो रहा है कि यूट्यूबर। ऐसे तो 18 सब्सक्राइबर्स है, कोई नहीं, धीरे धीरे ग्रो करेंगे साथ में। सो चलो मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ इसका। सो गाइस, आप लोगों ने अनबॉक्सिंग वीडियो तो देख ही लिया होगा। कैसा लगा अनबॉक्सिंग वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे ख्याल से तो ये माइक मेरे लिए बेस्ट थे। 2000 बोल रहा, सॉरी गाइस, 200 रुपीज़ के बजट में बेस्ट लगा मेरे को ये माइक। फ़ोन से मैं अगर ये ऑडियो रिकॉर्ड करता तो बहुत घटिया ऑडियो आता। ये बेस्ट है मेरे लिए। तब तक के लिए stay tuned, like my videos, subscribe my channel, and get ready for a new video. New vlog is coming soon, guys. Stay tuned. Bye bye.